Good morning, students. In the last class, we have already discussed about what are matter, what are the characteristics of matter. Now, today will we start a new topic, that is states of matter. So, let's see. On the basis of physical properties, there are three types of matters: solid, liquid, gas. Now, see solids. In solids, the particles are closely packed. There is a strong force of attraction between the particles of a solid which holds them together in fixed position. Now see कि जो particles हैं वो एकदम closed हैं. Closed होने की वजह से वो क्या है, एक packet की तरह दिख रहा है, एकदम packed दिख रहा है. Then जो particles हैं वो एक दूसरे से attract होते हैं. ये कहलाता है हमारा force of attraction. Now let's see common solids around us: ice, wood, stone and iron. Now let's see properties of solids. Solid have a fixed shape and fixed volume. Solid cannot be compressed much. Solid have high density. Solid do not fill their container completely. Solid do not flow. Now first see, solid have a fixed shape and fixed volume. In solid, the particles are closely packed. There is a strong force of attraction between the particles of a solid which holds them together in fixed position. Solid have high density and does not fill its container completely. Like this, इसमें हम देख रहे हैं कि जो stone है वह container के अंदर डालने के बाद भी वह क्या है, उसमें एक space है. Container के साथ में, container में जब stone को डाला तो हमने देखा कि container के side में भी space हमें दिख रहा है. So because its particles are held tightly by strong interparticles force and hence cannot be leave their positions to fill the whole container. It means solid जो होता है उसके जो particles होते हैं वो एकदम tightly fixed होते हैं, तो उसके भी उसके कारण क्या होता है, वो एक शेप बना लेता है. इस शेप की वजह से वो कंटेनर को पूरी तरह से फिल नहीं कर पा रहा है. नाउ नेक्स्ट सी लिक्विड्स. इन लिक्विड्स द पार्टिकल्स आर क्लोज टुगेदर बट दे आर नॉट एज क्लोज इन एज इन सॉलिड्स. इन फैक्ट द पार्टिकल्स आर समवॉट लूजली पैक्ड इन लिक्विड्स. नाउ लेट सी कॉमन लिक्विड्स अराउंड अस लाइक वाटर, मिल्क एंड ऑयल. नाउ नेक्स्ट सी प्रॉपर्टीज ऑफ लिक्विड्स. लिक्विड्स हैव अ फिक्स्ड वॉल्यूम बट दे हैव नॉट फिक्स्ड शेप. लिक्विड कैन नॉट बी कंप्रेस्ड मच. Liquids have moderate to high densities. They are usually less dense than solids. Liquids do not fill their container completely. Liquids generally flow easily. Now first see, liquids have a fixed volume but they have not fixed shape. Now see, a liquid does not have a fixed shape because the position of its particle are not fixed due to comparatively. तो हम जिस कंटेनर में डालेंगे, जैसे हमने उसको एक जग में डाल दिया तो जग के शेप में आ जाएगा, एक कप में डाला तो वो कप के शेप में आ जाएगा, एक टब में डालेंगे तो वो टब के शेप में आ जाएगा. इस प्रकार से जो लिक्विड होता है इसका प्रॉपर शेप नहीं होता लेकिन इसका प्रॉपर वॉल्यूम होता है. नाउ लाइक नेक्स्ट सी गैसेस. इन गैसेस द पार्टिकल आर मच फर्दर अपार्ट फ्रॉम वन अनदर एज कंपेयर टू सॉलिड्स एंड लिक्विड. Because it means कि जो गैस होता है, गैस के जो पार्टिकल्स होते हैं वो बहुत दूर दूर होते हैं, फार होते हैं, as compared to solid and liquids. Now some common examples of gases like oxygen gas, nitrogen gas, hydrogen gas and carbon dioxide, carbon gas. Now let's see properties of gases. Gases have neither a fixed shape and nor a fixed volume. Gases can be compressed easily. Gases have very low densities. Gases fill their container completely. Gases flow easily. It means कि जो gases होती हैं इसका कोई shape, fixed shape नहीं होता और fixed volume भी नहीं होता है. क्यों? क्योंकि इसके जो पार्टिकल्स होते हैं वो बहुत फार होते हैं, फार होने की वजह से वो कंटिन्यूशन में मूविंग करते हैं और जिस भी कंटेनर में हम उसको डालते हैं तो वो क्या हो जाता है, फिक्स्ड हो जाता है. गैसेस को आप इजीली कंप्रेस्ड कर सकते हैं, जैसे आपने बलून में हवा भरा है, बलून को जब
वलून में आप गैस भरते हैं तो वलून इजली कंप्रेस्ड हो जाता है। तो इसके बेस पर हम क्या बोल सकते हैं कि जो गैसेस होती है वो इजली कंप्रेस्ड हो जाती है। नाउ नेक्स्ट इज डिफरेंस बिटवीन प्रॉपर्टीज ऑफ सॉलिड लिक्विड एंड गैस। नाउ फर्स्ट प्रॉपर्टीज ऑफ इंटरमोलिकुलर अट्रैक्शन। इंटरमोलिकुलर अट्रैक्शन के बेस पर यदि हम देखें तो सॉलिड्स जो होते हैं इसमें इंटरमोलिकुलर फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन बहुत स्ट्रांग होता है, लिक्विड में उससे थोड़ा सा कम होता है, और जो गैसेस होती हैं वो एकदम वीक होता है, उसमें जो इंटरमोलिकुलर अट्रैक्शन होता है वो गैसेस में बहुत कम होता है। नाउ नेक्स्ट इज डेंसिटी। सॉलिड्स हैव वेरी हाई डेंसिटी, लिक्विड्स आर इंटरमीडिएट डेंसिटी टू सॉलिड्स एंड गैसेस, एंड गैस आर पॉसेस वेरी लो डेंसिटी। इट मींस कि जो डेंसिटी होती है वो सॉलिड में बहुत हाई होती है, लिक्विड्स में कम होती है, और गैस में बहुत ही कम होती है। देन नाउ नेक्स्ट इज फ्लूडिटी। सॉलिड्स में फ्लूडिटी नहीं होती। सॉलिड में फ्लूडिटी क्यों नहीं होती है? बिकॉज कि इसके जो पार्टिकल्स होते हैं वो बहुत क्लोज्ड होते हैं, क्लोजली पैक्ड होते हैं, इसकी वजह से इसमें जो फ्लो होता है वो नहीं हो पाता। देन लिक्विड्स फ्लोज ईजली एंड गैसेस ऑल्सो फ्लोज ईजली। डिफ्यूजन वेरी लो रेट ऑफ डिफ्यूजन, मॉडरेट रेट ऑफ डिफ्यूजन, एंड गैसेज आर मॉलिकुलर डिस्प्लेस आर वेरी हाई रेट ऑफ डिफ्यूजन। नाउ लेट्स सी काइनेटिक एनर्जी ऑफ पार्टिकल्स।